निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभम गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक हो से भी सच सोचे सोच न हो वही जे सोची लखवार चुप चुप न हो वही जे लाए रहा लगतार भुखिया भुख न उतरी जे बन्ना पुरिया पार सह स्याण पालक हो ता इक न चले नाल किव सचियारा होई ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸਹਿਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਭੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਭੀ ਸੱਚ ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜੇ ਲਾਏ ਰਹਾਂ ਲਿਵਤਾਰ ਭੁੱਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਭਾਰ ਸਹਿਸ ਸਿਆਣਪਾ ਲੱਖ ਹੋਏ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੈ ਨਾਲ ਕਿਵ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈਐ ਕਿਵ ਕੂੜਾ ਟੁੱਟੈ ਪਾਲ ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚਲਣਾ ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਆ ਨਾਲ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵ ਨਿਆਕਾਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਈ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਜੀਅ ਹੁਕਮ ਮਿਲੈ ਵਡਿਆਈ ਹੁਕਮੀ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਹੁਕਮ ਲਿਖ ਦੁੱਖ ਸੁਖ ਪਾਈ ਹੈ ਕਿਨਾ ਹੁਕਮੀ ਬਖਸੀ ਸਿੱਖ ਹੁਕਮੀ ਸਦਾ ਭਵਾਈ ਹੈ ਹੁਕਮੈ ਅੰਦਰ ਸਭ ਕੋ ਬਾਹਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕੋਏ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੈ ਜੇ ਬੁੱਝੈ ਤਾਂ ਹੋਮੈ ਕਹਿ ਨਾ ਕੋਏ ਗਾਵੈ ਕੋ ਤਾਣ ਹੋਵੈ ਕਿਸੈ ਤਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਨੀਸਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਗੁਣ ਵਡਿਆਈਆ ਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵਿਦਿਆ ਵਿਖਮ ਵਿਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਸਾਜ ਕਰੇ ਤਨ ਖੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜੀਅ ਲੈ ਫਿਰਦੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜਾਪੈ ਦਿਸੈ ਦੂਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵੇਖੈ ਹਾਦਰਾ ਹਦੂਰ ਕਥਰਾ ਕਥੀ ਨ ਆਵੈ ਤੋਟ ਕਾਥੇ ਕਥ ਕਥੀ ਕੋਟੀ ਕੋਟ ਕੋਟ ਦੇਦਾ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਥੱਕ ਪਾਹੇ ਜੁਗਾ ਜੁਗੰਤਰ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ ਹੁਕਮੀ ਹੁਕਮ ਚਲਾਏ ਰਾਹ ਨਾਨਕ ਵਿਖਸੈ ਵੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚ ਨਾਏ ਭਾਖਿਆ ਭਾਵ ਅਪਾਰ ਆਖੈ ਮੰਗੈ ਦੇਹ ਦੇ ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾਤਾਰ ਫੇਰ ਕੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖੀ ਐ ਜਿਤ ਦੁਸੈ ਦਰਬਾਰ ਮੁਹਾਉ ਕੇ ਬੋਲਣ ਬੋਲੀ ਐ ਜਿਤ ਸੁਣ ਤਰੇ ਪਿਆਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਸੱਚ ਨਾ ਓੜਿਆਈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਮੀ ਆਵੈ ਕੱਪੜਾ ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦਵਾਰ ਨਾਨਕ ਏਵੈ ਜਾਣੀਐ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ ਥਾਪਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਏ ਆਪੇ ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਸੋਏ ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਪਾਇਆ ਮਾਨ ਨਾਨਕ ਗਾਵੀਐ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ ਗਾਵੀਆ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰੱਖੀਐ ਭਾਉ ਦੁੱਖ ਪਰ ਹਰ ਸੁਖ ਕਰ ਲੈ ਜਾਏ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਵੇਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ ਗੁਰ ਈਸਰ ਗੁਰ ਗੋਰਖ ਬਰਮਾ ਗੁਰ ਪਾਰਵਤੀ ਮਾਈ ਜੇ ਹਉ ਜਾਣਾ ਆਖਾ ਨਾਹੀ ਕਹਿਣਾ ਕਥਨੋ ਨਾ ਜਾਈ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆ ਕਾਏ ਕੁਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਤੀਰਥ ਨਹਾਵਾਂ ਜੇ ਤਿਸ ਭਾਵਾਂ ਵਿਣ ਭਾਣੇ ਕੇ ਨਹਾਏ ਕਰੀ ਜੇਤੀ ਸੇਠੋ ਪਾਈ ਵੇਖਾ ਵਿਣ ਕਰਮਾਂ ਕੇ ਮਿਲੈ ਲਈ ਮਤ ਵਿੱਚ ਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਮਾਣਿਕ ਜੇ ਇੱਕ ਗੁਰ ਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੀ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆ ਕਾ ਇੱਕ ਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਜੇ ਜੁਗ ਚਾਰੇ ਆਰ ਜਾ ਹੋਰ ਦਸੂਣੀ ਹੋਏ ਨਵਾਂ ਖੰਡਾ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀਆਂ ਨਾਲ ਚੱਲੈ ਸਭ ਕੋਏ ਚੰਗਾ ਨਾਮ ਰਖਾਏ ਕਹਿ ਜਸ ਕੀਰਤ ਜਗ ਲੇ ਜੇ ਤਿਸ ਨਦਰ ਨਾ ਆਵਈ ਤਾਂ ਬਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛੈ ਕੇ ਕੀਟਾ ਅੰਦਰ ਕੀਟ ਕਰ ਦੋਸੀ ਦੋਸਤ ਤਰੇ ਨਾਨਕ ਨਿਰਗੁਣੇ ਗੁਣ ਕਰੇ ਗੁਣਵੰਤਿਆਂ ਗੁਣ ਦੇ ਤਿਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਝਈ ਜੇ ਤਿਸ ਗੁਣ ਕੋਏ ਕਰੇ ਸੁਣਿਆ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਸੁਰਨਾਥ ਸੁਣਿਆ ਧਰਤ ਤਵਲ ਆਕਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੀਪ ਲੋ ਪਾਤਾਲ ਸੁਣਿਆ ਪੋਹੇ ਨਾ ਸੁਕੈ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਈਸ਼ਵਰ ਵਰਮਾ ਇੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਮੁਖਸਾ ਲਾਹਣ ਮਨ ਦੋ ਸੁਣਿਆ ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਤਨ ਭੇਦ ਸੁਣਿਆ ਸਾਸਤ ਸਿਮਰਤ ਵੇਦ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ ਸੁਣਿਆ ਅਠ ਸੜਕਾ ਇਸਨਾਨ ਸੁਣਿਆ ਪੜ ਪੜ ਪਾਵੈ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਲਾਗੈ ਸਹਿਜ ਧਿਆਨ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਰਾ ਗੁਣਾ ਕੇ ਗਾਹ ਸੁਣਿਆ ਸੇਖ ਪੀਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੁਣਿਆ ਅੰਧੇ ਪਾਵੈ ਰਾਹ ਸੁਣਿਆ ਹਾਥ ਹੋਵੈ ਅਸਗਾਹ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਮੰਨੇ ਕੀ ਗਤ ਕਹੀ ਨਾ ਜਾਏ ਜੇ ਕੋ ਕਹੇ ਪਿੱਛੇ ਪਛਤਾਏ ਕਾਗਦ ਕਲਮ ਲਿਖਣ ਹਾਰ ਮੰਨੇ ਕਾ ਬਹਿ ਕਰਨ ਵਿਚਾਰ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਸੁਰਤ ਹੋਵੈ ਮਨ ਬੁੱਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਸਗਲ ਭੁਣ ਕੀ ਸੁਧ ਹੈ
ਮੰਨੈ ਮੋਹ ਝੋਟਾ ਨਾ ਖਾਏ, ਮੰਨੈ ਜਮਕੈ ਸਾਥ ਨਾ ਜਾਏ, ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ। ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ, ਮੰਨੈ ਮਾਰਗ ਠਾਕ ਨਾ ਪਾਏ, ਮੰਨੈ ਪਤਸਿਓ ਪ੍ਰਗਟ ਜਾਏ, ਮੰਨੈ ਮਗ ਨਾ ਚੱਲੈ ਪੰਥ, ਮੰਨੈ ਧਰਮ ਸੇ ਤੀ ਸੰਬੰਧ। ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ, ਮੰਨੈ ਪਾਵੈ ਮੋਖ ਦੁਆਰੋ, ਮੰਨੈ ਪਰਵਾਰੈ ਸਾਧਾਰੋ, ਮੰਨੈ ਤਰੈ ਤਾਰੇ ਗੁਰਸਿੱਖ, ਮੰਨੈ ਨਾਨਕ ਭਵੈ ਨਾ ਭਿੱਖ। ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ, ਪੰਜ ਪ੍ਰਮਾਣ ਪੰਜ ਪ੍ਰਧਾਨ, ਪੰਚੇ ਪਾਵੈ ਦਰਗਹਿ ਮਾਨ, ਪੰਚੇ ਸੋਹੈ ਦਰ ਰਾਜਾਨ, ਪੰਚਾਂ ਕਾ ਗੁਰ ਏਕ ਧਿਆਨ, ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਕਰੈ ਵਿਚਾਰ, ਉਹ ਕਰਤੇ ਕਹਿ ਕਰਨੈ ਨਾਹੀ ਸੁਮਾਰ। ਧੌਲ ਧਰਮ ਦਇਆ ਕਾ ਪੂਤ, ਸੰਤੋਖ ਤਾਪ ਰੱਖਿਆ ਜਿਨ ਸੂਤ, ਜੇ ਕੋ ਬੁੱਝੈ ਹੋਵੈ ਸਚਿਆਰ, ਧਵਲੈ ਉੱਪਰ ਕੇਤਾ ਭਾਰ, ਧਰਤੀ ਹੋਰ ਪਰੈ ਹੋਰ ਹੋਰ, ਤਿਸ ਤੇ ਭਾਰਤ ਲੈ ਕਵਣ ਜੋਰ, ਜੀ ਜਾਤ ਨੰਗਾ ਕੇ ਨਾਵ, ਸਭਨਾ ਲਿਖਿਆ ਬੁੜੀ ਕਲਾਮ, ਇਹੋ ਲੇਖਾ ਲਿਖ ਜਾਣੈ ਕੋਹੇ, ਲੇਖਾ ਲਿਖਿਆ ਕੇਤਾ ਹੋਏ, ਕੇਤਾ ਤਾਣ ਸਵਾਲਿਆ ਰੂਪ, ਕੇਤੀ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਕੌਣ ਕੂਤ, ਕੀਤਾ ਪਸਾਓ ਏਕੋ ਕਵਾਓ, ਤਿਸ ਤੇ ਹੋਏ ਲੱਖ ਦਰੀਆਓ, ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ, ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ, ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਅਸੰਖ ਜਪ ਅਸੰਖ ਭਾਉ, ਅਸੰਖ ਪੂਜਾ ਅਸੰਖ ਤਪਤਾਓ, ਅਸੰਖ ਗ੍ਰੰਥ ਮੁੱਖ ਵੇਦ ਪਾਠ, ਅਸੰਖ ਜੋਗ ਮਨ ਰਹਿ ਉਦਾਸ, ਅਸੰਖ ਭਗਤ ਗੁਣ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ, ਅਸੰਖ ਸਤੀ ਅਸੰਖ ਦਾਤਾਰ, ਅਸੰਖ ਸੂਰਮੋਹ ਭਗਸਾਰ, ਅਸੰਖ ਮੌਨ ਅਲੇ ਵਿਲਾਏ ਤਾਰ, ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ, ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ, ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਅਸੰਖ ਮੂਰਖ ਅੰਧ ਘੋਰ, ਅਸੰਖ ਚੋਰ ਹਰਾਮ ਖੋਰ, ਅਸੰਖ ਅਮਰ ਕਰ ਜਾਹੇ ਜੋਰ, ਅਸੰਖ ਗਲ ਵੱਢ ਹੱਤਿਆ ਕਮਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਪਾਪੀ ਪਾਪ ਕਰ ਜਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਕੂੜਿਆਰ ਕੂੜੇ ਫਿਰਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਮਲੇਛ ਮਲ ਭਖ ਖਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਨਿੰਦਕ ਸਿਰ ਕਰੈ ਭਾਰ, ਨਾਨਕ ਨੀਚ ਕਹਿ ਵਿਚਾਰ, ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵੈ ਏਕ ਵਾਰ, ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੇਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਅਸੰਖ ਨਾਵ ਅਸੰਖ ਥਾਵ, ਅਗੰਮ ਅਗੰਮ ਅਸੰਖ ਲੋ, ਅਸੰਖ ਕਹਿ ਸਿਰ ਭਾਰ ਹੋਏ, ਅਖਰੀ ਨਾਮ ਅਖਰੀ ਸਾਲਾਹ, ਅਖਰੀ ਗਿਆਨ ਗੀਤ ਗੁਣ ਗਾਹ, ਅਖਰੀ ਲਿਖਣ ਬੋਲਣ ਬਾਣ, ਅਖਰਾ ਸਿਰ ਸੰਜੋਗ ਵਖਾਣ, ਜਿਨ ਇਹ ਲਿਖੇ ਤਿਸ ਸਿਰ ਨਾਹੇ, ਜੇ ਫਰਮਾਏ ਤਿਵ ਤੇ ਪਾਹੇ, ਜੇ ਤਾ ਕੀਤਾ ਤੇ ਤਾ ਨਾ ਹੋ, ਵਿਣ ਨਾ ਵੈ ਨਾਹੀ ਕੋ ਥਾਉ, ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ, ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ, ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਭਰੀਐ ਹੱਥ ਪੈਰ ਤਨ ਦੇਹ, ਪਾਣੀ ਧੋਤੈ ਉਤਰੋ ਸੋਖੇ, ਹੇ ਮੂਤ ਪਲੀਤੀ ਕੱਪੜ ਹੋਏ, ਦੇ ਸਾਬੂਣ ਲਈਐ ਉਹ ਧੋਏ, ਭਰੀਐ ਮਤ ਪਾਪਾਂ ਕਾ ਸੰਗ, ਉਹ ਧੋਪੈ ਨਾਵੈ ਕੈ ਰੰਗ, ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਆਖਣ ਨਾਹੇ, ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਲਿਖ ਲੈ ਜਾਹੋ, ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਹੋ, ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੀ ਆਵੋ ਜਾਹੋ, ਤੀਰਥ ਤਪ ਦਇਆ ਦੱਤ ਦਾਨੋ, ਜੇ ਕੋ ਪਾਵੈ ਤਿਲ ਕਾ ਮਾਨੋ, ਸੁਣਿਆ ਮੰਨਿਆ ਮਨ ਕੀਤਾ ਪਾਉ, ਅੰਤਰਗਤ ਤੀਰਥ ਮਲ ਨਹਾਉ, ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਨਾ ਹੀ ਕੋਏ, ਵਿਣ ਗੁਣ ਕੀਤੇ ਭਗਤ ਨਾ ਹੋਏ, ਸਵਸਥ ਆਥਿ ਬਾਣੀ ਬਰਮਾਓ, ਸਤ ਸੁਹਾਣ ਸਦਾ ਮਨ ਚਾਓ, ਕਵਣ ਸੋ ਵੇਲਾ ਵਕਤ ਕਵਣ, ਕਵਣ ਥਿੱਤੇ ਕਵਣ ਵਾਰੋ, ਕਵਣ ਸੇ ਰੁੱਤੀ ਮਾਹੋ, ਕਵਣ ਜਿਤ ਹੋਆ ਆਕਾਰੋ, ਵੇਲ ਨਾ ਪਾਈਆ ਪੰਡਤੀ, ਜੇ ਹੋਵੈ ਲੇਖ ਪੁਰਾਣ, ਵਕਤ ਨਾ ਪਾਇਓ ਕਾਦੀਆਂ, ਜੇ ਲਿਖਣ ਲੇਖ ਕੁਰਾਣ, ਥਿਤ ਵਾਰ ਨਾ ਯੋਗੀ ਜਾਣੈ, ਰੁੱਤ ਮਾਹੋ ਨਾ ਕੋਈ, ਜਾ ਕਰਤਾ ਸੇਠੀ ਕਉ ਸਾਜੇ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਸੋਈ, ਕਿਵ ਕਰ ਆਖਾਂ ਕਿਵ ਸਾਲਾਹੀ, ਕਿਉ ਵਰਨੀ ਕਿਵ ਜਾਣਾ, ਨਾਨਕ ਆਖਣ ਸਭ ਕੋ ਆਖੈ, ਇੱਕ ਦੂ ਇੱਕ ਸਿਆਣਾ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵੱਡੀ ਨਾਈ, ਕੀਤਾ ਜਾ ਕਾ ਹੋਵੈ, ਨਾਨਕ ਜੇ ਕੋ ਆਪ ਪਾਉ ਜਾਣੈ, ਅੱਗੇ ਗਿਆ ਨਾ ਸੋਹੈ, ਪਾਤਾਲਾਂ ਪਾਤਾਲ ਲੱਖ, ਆਗਾਸ ਆਇਆ ਆਗਾਸ, ਓੜ ਕੋੜ ਭਾਲ ਥੱਕੇ, ਵੇਦ ਕਹਿਣ ਇੱਕ ਵਾਤ, ਸਹਸ ਅਠਾਰਾ ਕਹਿਣ ਕਿਤੇਬਾ, ਅਸਲੂ ਇੱਕ ਧਾਤ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਵਿਨਾਸ਼, ਨਾਨਕ ਵੱਡਾ ਆਖੀਐ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪ, ਸਾਲਾਹੀ ਸਾਲਾਹੇ, ਏਤੀ ਸੁਰਤ ਨਾ ਪਾਈਆ, ਨਦੀਆਂ ਤੈ ਵਾਹ, ਪਵੈ ਸਮੁੰਦ ਨਾ ਜਾਣੀਆ ਹੈ, ਸਮੁੰਦ ਸਾਹ ਸੁਲਤਾਨ, ਗ੍ਰਹਿ ਸੇਤੀ ਮਾਲ ਧਨ, ਕੀੜੀ ਤੁਲ ਨਾ ਹੋਵਨੀ, ਜੇ ਤਿਸ ਮਨੋ ਨਾ ਵਿਸਰੈ, ਅੰਤ ਨਾ ਸਿਫਤੀ ਕਹਿਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਕਰਨਾ ਦੇਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕਿਹਾ ਮਨ ਮੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕੀਤਾ ਆਕਾਰ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਪਾਰਾਵਾਰ, ਅੰਤ ਕਾਰਨ ਕੇਤੇ ਬਿਲਲਾਹੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਏ ਜਾਹੇ, ਇਹੋ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਣੈ ਕੋਏ, ਬਹੁਤਾ ਕਹੀਐ ਬਹੁਤਾ ਹੋਏ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਉੱਚਾ ਥਾਓ, ਉੱਚੇ ਉੱਪਰ ਉੱਚਾ ਨਾਓ, ਇਹ ਵੱਡ ਉੱਚਾ ਹੋਵੈ ਕੋਏ, ਤਿਸ ਉੱਚੇ ਕਹੋ ਜਾਣੈ ਸੋਏ, ਜੇ ਵੜ ਆਪ ਜਾਣੈ ਆਪੇ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਕਰਮੀ ਦਾਤੇ, ਬਹੁਤਾ ਕਰਮ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਵੱਡਾ ਦਾਤਾ ਤੇਲ ਨਾ ਤਮਾਏ, ਕੇਤੇ ਮੰਗੈ ਜੋਗ ਦਾ ਪਾਰ, ਕੇਤਿਆ ਗਣਤ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰ, ਕੇਤੇ ਖਪ ਟੁੱਟੈ ਬੇਕਾਰ, ਕੇਤੇ ਲੈ ਲੈ ਮੁੱਕਰ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਮੂਰਖ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ, ਕੇਤਿਆ ਦੁਖ ਭੂਖ ਸਦਮਾਰ, ਇਹ ਪੇ ਦਾਤ ਤੇਰੀ ਦਾਤਾਰ, ਬੰਦ ਖਲਾਸੀ ਭਾਣੈ ਹੋਏ, ਹੋਰ ਆਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੋਏ,
ਜੇ ਕੋ ਖਾਏ ਕੋ ਆਖਣ ਪਾਏ, ਉਹ ਜਾਣੈ ਜੇਤੀਆਂ ਮੋਹਿ ਖਾਏ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਦੇਹ, ਆਖੈ ਸੇ ਪੇ ਕੇ ਈ ਕੇ, ਜਿਸ ਨੋ ਬਖਸੇ ਸਿਫਤ ਸਾਲਾਹ, ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ। ਅਮੁੱਲ ਗੁਣ ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰੀਏ ਅਮੁੱਲ ਭੰਡਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਆਵਹਿ ਮੁੱਲ ਲੈ ਜਾਹ, ਅਮੁੱਲ ਪਾਏ ਮੁੱਲ ਅਸਮਾਹਿ, ਅਮੁੱਲ ਧਰਮ ਮੁੱਲ ਦੀਮਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਤੁਲ ਅਮੁੱਲ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਬਖਸ਼ੀਸ ਮੁੱਲ ਨੀਸਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਕਰਮ ਅਮੁੱਲ ਫੁਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲੋ ਅਮੁੱਲ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਆਖ ਆਖ ਰਹੇ ਲਿਵ ਲਾਏ, ਆਖੈ ਵੇਦ ਪਾਠ ਪੁਰਾਣ, ਆਖੈ ਪੜ੍ਹੇ ਕਰਹਿ ਵਖਿਆਣ, ਆਖੈ ਬਰਮੇ ਆਖੈ ਇੰਦ, ਆਖੈ ਗੋਪੀ ਤੈ ਗੋਬਿੰਦ, ਆਖੈ ਈਸ਼ਰ ਆਖੈ ਸਿੱਧ, ਆਖੈ ਕੇਤੇ ਕੀਤੇ ਬੁੱਧ, ਆਖੈ ਦਾਨਵ ਆਖੈ ਦੇਵ, ਆਖੈ ਸੁਰ ਨਰ ਮੁਨ ਜਨ ਸੇਵ, ਕੇਤੇ ਆਖੈ ਆਖਣ ਪਾਹਿ, ਕੇਤੇ ਕਹਿ ਕਹਿ ਉਠ ਉਠ ਜਾਹਿ, ਏਤੇ ਕੀਤੇ ਹੋਰ ਕਰੇਹ, ਦਾਖ ਨ ਸਕੈ ਕੇਈ ਕੇਹ, ਜੇਵੜ ਪਾਵੈ ਤੇਵੜ ਹੋਏ, ਨਾਨਕ ਜਾਣੈ ਸੱਚਾ ਸੋਏ। ਜੇ ਕੋ ਆਖੈ ਬੋਲ ਵਿਗਾੜ, ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ ਸਿਰ ਗਾ ਵਾਰਾ ਗਾ ਵਾਰ, ਸੋ ਦਾਰ ਕਿਹਾ ਸੋ ਘਰ ਕਿਹਾ, ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲੇ, ਵਾਜੇ ਨਾਦਾਂ ਨੇਕ ਅਸੰਖਾ, ਕੇਤੇ ਵਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਕੇਤੇ ਰਾਗ ਭਰੀ ਸਿਉ ਕਈਨ, ਕੇਤੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਤੋਨੋ ਪੌਣ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਤਰ, ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰੇ, ਗਾਵੈ ਚਿੱਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣੈ, ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਈਸ਼ਰ ਬਰਮਾ ਦੇਵੀ ਸੋਨ ਸਦਾ ਸਵਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਇੰਦੇ ਦਾਸਨ ਬੈਠੇ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਰ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ, ਗਾਵਨ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ, ਗਾਵੈ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਪੰਡਿਤ ਪੜ੍ਹਨ ਰਖੀਸਰ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨ ਮੋਹਨੇ ਸੁਰਗਾ ਮਛ ਪਿਆਲੇ, ਗਾਵਨ ਰਤਨੋ ਪਾਏ ਤੇਰੇ ਅੜਸੜ ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਜੋਧ ਮਾਂ ਬਲਸੂਰਾ, ਗਾਵੈ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡਾ, ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਧਾਰੇ, ਸੇਈ ਤੁਧਨੋ ਗਾਵੈ ਜੋ ਤੁਧ ਪਾਵਨ, ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ, ਹੋਰ ਕੇਤੇ ਗਾਵਨ ਸੇ ਮੈਂ ਚਿੱਤ ਨ ਆਵਨ, ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ, ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸੱਚ ਸਾਹਿਬ, ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ ਹੈ, ਪੀ ਹੋਸੀ ਜਾਇ ਨਾ ਜਾਸੀ, ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ, ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨਸੀ, ਮਾਇਆ ਜਿਨੋ ਪਾਈ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ, ਜਿਵ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ, ਜੋ ਤਿਸ ਪਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ, ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਜਾਈ, ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹੋ ਸਾਹਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹਿਬ, ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰੁਜਾਈ, ਮੁੰਦਾ ਸੰਤੋਖ ਸਰਮਪਤ ਝੋਲੀ, ਧਿਆਨ ਕੀ ਕਰੈ ਵਿਭੂਤ, ਚਿੰਤਾ ਕਾਲ ਕੁਆਰੀ ਕਾਇਆ, ਜੁਗਤ ਡੰਡਾ ਪ੍ਰਤੀਤ, ਆਈ ਪੰਥੀ ਸਗਲ ਜਮਾਤੀ, ਮਨ ਜੀਤੈ ਜਗ ਜੀਤ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼, ਭੁਗਤ ਗਿਆਨ ਦਇਆ ਭੰਡਾਰਨ, ਘਟ ਘਟ ਵਾਜੈ ਨਾਦ, ਆਪ ਨਾਥ ਨਾਥੀ ਸਭ ਜਾਕੀ, ਰਿੱਧ ਸਿੱਧ ਅਵਰਾ ਸਾਧ, ਸੰਜੋਗ ਵਿਜੋਗ ਦੋਇ ਕਾਰ ਚਲਾਵੈ, ਲੇਖੇ ਆਵੈ ਭਾਗ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼, ਏਕਾ ਮਾਈ ਜੁਗਤ ਵਿਆਈ, ਤਿੰਨ ਚੇਲੇ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਇੱਕ ਸੰਸਾਰੀ ਇੱਕ ਭੰਡਾਰੀ, ਇੱਕ ਲਾਏ ਦੀ ਬਾਣ, ਜਿਵਤ ਸੁਭਾਵੈ ਤਿਵੈ ਚਲਾਵੈ, ਜਿਵ ਹੋਵੈ ਫੁਰਮਾਣ, ਉਹ ਵੇਖੈ ਉਹਨਾਂ ਨਦਰ ਨ ਆਵੈ, ਬਹੁਤਾ ਇਹੋ ਵਿਡਾਣ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼, ਆਸਣ ਲੋਏ ਲੋਏ ਭੰਡਾਰ, ਜੋ ਕਿਛ ਪਾਇਆ ਸੋ ਏਕਾ ਵਾਰ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸਿਰਜਣਹਾਰ, ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਕੀ ਸਾਚੀ ਕਾਰ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼, ਇੱਕ ਦੂਜੀ ਭਾਉ ਲੱਖ ਹੋਹਿ, ਲੱਖ ਹੋਵੈ ਲੱਖ ਵੀਸ, ਲੱਖ ਲੱਖ ਗੇੜਾ ਆਖੀਐ, ਏਕ ਨਾਮ ਜਗਦੀਸ਼, ਏ ਤੁਰਾਹ ਪਤ ਪਵੜੀਆ, ਚੜੀਐ ਹੋਏ ਕੀਸ, ਸੁਣ ਗੱਲਾਂ ਆਕਾਸ ਕੀ, ਕੀਟਾ ਆ ਈਰੀਸ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਪਾਈਐ, ਕੂੜੀ ਕੂੜੈ ਠੀਸ, ਆਖਣ ਜੋਰ ਚੁੱਪੈ ਨਹਿ ਜੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਮੰਗਣ ਦੇਣ ਨਾ ਜੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਜੀਵਨ ਮਰਨ ਨਹਿ ਜੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਰਾਜਮਾਲ ਮਨ ਸੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਸੁਰਤੀ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਜੁਗਤੀ ਛੁਟੈ ਸੰਸਾਰ, ਜਿਸ ਹੱਥ ਜੋਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸੋਏ, ਨਾਨਕ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਨਾ ਕੋਏ, ਰਾਤੀ ਰੁੱਤੀ ਥਿੱਤੀ ਵਾਰ, ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਅਗਨੀ ਪਾਤਾਲ, ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਧਰਤੀ ਥਾਪ ਰੱਖੀ ਧਰਮਸਾਲ, ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਜੀ ਜੁਗਤ ਕੇ ਰੰਗ, ਤਿਨਕੇ ਨਾਮ ਅਨੇਕ ਅਨੰਤ, ਕਰਮੀ ਕਰਮੀ ਹੋਏ ਵਿਚਾਰ, ਸੱਚਾ ਆਪ ਸੱਚਾ ਦਰਬਾਰ, ਤਿੱਥੈ ਸੋਹਣ ਪੰਚ ਪਰਵਾਣ, ਨਦਰੀ ਕਰਮ ਪਵੈ ਨੀਸਾਣ, ਕੱਚ ਪਕਾਈ ਉਥੈ ਪਾਏ, ਨਾਨਕ ਗਇਆ ਜਾ ਪੈ ਜਾਏ, ਧਰਮ ਖੰਡ ਕਾ ਇਹੋ ਧਰਮ, ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਕਾ ਆਖੋ ਕਰਮ, ਕੇਤੇ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਵੈ ਸੰਤਰ, ਕੇਤੇ ਕਾਨ ਮਹੇਸ਼, ਕੇਤੇ ਬਰਮੇ ਘਾੜਤ ਕੜੀਐ ਰੂਪ ਰੰਗ ਕੇ ਵੇਸ, ਕੇਤੀਆ ਕਰਮ ਭੂਮੀ ਮੇਰ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਧੂਪ ਦੇਸ, ਕੇਤੇ ਇੰਦ ਚੰਦ ਸੂਰ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਮੰਡਲ ਦੇਸ, ਕੇਤੇ ਸਿੱਧ ਬੁੱਧ ਨਾਥ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਦੇਵੀ ਵੇਸ, ਕੇਤੇ ਦੇਵ ਦਾਨਵ ਮੁਨ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਰਤਨ ਸਮੁੰਦ, ਕੇਤੀਆ ਖਾਣੀ ਕੇਤੀਆ ਬਾਣੀ, ਕੇਤੇ ਪਾਤ ਨਰਿੰਦ,
ਕੇਤੀਆ ਸੁਰਤੀ ਸੇਵਕ ਕੇਤੇ ਨਾਨਕ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਮਹਿ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਚੰਡ ਤਿੱਥੈ ਨਾਦ ਵਿਨੋਦ ਕੋਟ ਆਨੰਦ ਸਰਮਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਰੂਪ ਤਿੱਥੈ ਘਾਟ ਘੜੀਐ ਬਹੁਤ ਅਨੂਪ ਤਾਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਥੀਆਂ ਨਾ ਜਾਹੇ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿਛੈ ਪਛਤਾਏ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਤ ਮਤ ਮਨ ਬੁੱਧ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਾਂ ਸਦਾ ਕੀ ਸੁਧ ਕਰਮਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਜੋਰ ਤਿੱਥੈ ਹੋਰ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਤਿੱਥੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂਬਲ ਸੂਰ ਤਿਨ ਮੈਂ ਰਾਮ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰ ਤਿੱਥੈ ਸੀਤੋ ਸੀਤਾ ਮੈਂ ਮਮਾਹੇ ਤਾਕੇ ਰੂਪ ਮੈਂ ਕਥਨੇ ਜਾਹੇ ਨਾ ਓਹੇ ਮਰਹਿ ਨਾ ਠਾਗੇ ਜਾਹੇ ਜਿਨ ਕੈ ਰਾਮ ਵਸੈ ਮਨ ਮਾਹੇ ਤਿੱਥੈ ਭਗਤ ਵਸੈ ਕੇ ਲੋ ਕਰੈ ਆਨੰਦ ਸੱਚਾ ਮਨ ਸੋਏ ਸੱਚ ਖੰਡ ਵਸੈ ਨਿਰੰਕਾਰ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ ਤਿੱਥੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡ ਜੇ ਕੋ ਕਥੈ ਤਾਂ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ ਤਿੱਥੈ ਲੋ ਅਲੋ ਆਕਾਰ ਜਿਵ ਜਿਵ ਹੁਕਮ ਤਿਵੈ ਤਿਵਕਾਰ ਵੇਖੈ ਵਿਗਸੈ ਕਰ ਵਿਚਾਰ ਨਾਨਕ ਕਥਨਾ ਕਰੜਾ ਸਾਰ ਜਾਤ ਪਹਾਰਾ ਧੀਰਜ ਸੁਨਿਆਰ ਅਹਰਣ ਮਤ ਵੇਦ ਹਥਿਆਰ ਪਾਉ ਖੱਲਾ ਅਗਨ ਤਪਤਾਓ ਭਾਂਡਾ ਪਾਉ ਅੰਮ੍ਰਿਤੋ ਤਿਰਾਲ ਘੜੀਆ ਸ਼ਬਦ ਸੱਚੀ ਟਕਸਾਲ ਜਿਨ ਕਉ ਨਦਰ ਕਰਮ ਤਿਨਕਾਰ ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ ਸਲੋਕ ਪਵਨ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ ਮਾਤਾ ਧਰਤ ਮਹਤ ਦਿਵਸ ਰਾਤ ਦੋਏ ਦਾਈ ਦਾਇਆ ਖੇਲੈ ਸਕਲ ਜਗਤ ਚੰਗੇ ਆਈਆ ਬੁਰੇ ਆਈਆ ਵਾਚੈ ਧਰਮ ਹਦੂਰ ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ ਕੇ ਨੇੜੈ ਕੇ ਦੂਰ ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਤਾਤੀ ਵਾਉ ਨਾ ਲਗਈ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਸਰ ਆਈ ਤਾਤੀ ਵਾਉ ਨਾ ਲਗਈ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਸਰ ਆਈ ਤਾਤੀ ਵਾਉ ਨਾ ਲਗਈ ਰਾਮ ਨਾਮ
कालिम लाई ताती वाओ न लगई पार ब्रह्म सरनाई ताती वाओ न लगई पार ब्रह्म सरनाई चौगिर्द हमारे राम का राख लिए तिन रखनहार हाँ राख लिए तिन रखनहार हाँ राख लिए तिन रखनहार सब ब्याद मिटाई सब ब्याद मिटाई कहो प्रभ पै सहाई प्रभ पै सहाई प्रभ पै सहाई प्रभ पै सहाई ताती गौ न लगई पार ब्रह्म सरनाई ताती पर ब्रह्म शरणाई चौगिर्द हमारे राम का चौगिर्द हमारे राम का दुख लगे ना पाई दुख लगे ना पाई ताती वो न लगई पार ब्रह्म शरणाई ताती वाओ न लगई पार ब्रह्म शरणाई एकदमी हम आदमी एकदमी हम आदमी एकदमी गुरु नानक पातशाह बड़ी कमाल की बात कह रहे हैं तेरे जन्म होने के बाद तेरा बचपन होगा कि नहीं इसकी गारंटी नहीं प्यार से बोलिए धन गोटाल तू जवान होगा कि नहीं बूढ़ा होगा कि नहीं बीमार होगा कि नहीं बड़ा आदमी बनेगा कि नहीं किसी बात की कोई गारंटी नहीं पर एक बात की गारंटी है कि
कि वो दिन जरूर आएगा जब तेरे घर वाले तुझे चादर में लपेट कर बांध देंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जिस कमरे में तेरी लाश रखी होगी वहां पर आने से भी डरेंगे। जिस जायदाद को बनाने के लिए तूने ना जाने कितने पाप कमाए उस घर में तुझे एक रात भी नहीं रखेंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। रिश्तेदार जिनकी रिश्तेदारी निभाने के लिए तूने न जाने क्या क्या किया वो आकर पूछेंगे भाई कब लेकर जाना है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हमें काम है वो दिन हर एक के जीवन में आएगा ही आएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु नानक पाछा कह रहे हैं और ये सब जानते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जानते हैं मानते नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पता हमें सब कुछ है दास ने पहले भी कहा था पता सब कुछ होता है बात दृढ़ नहीं है अभी तक। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये दृढ़ गुरु करवाता है जिसे ये मौत दृढ़ हो गई ज्ञान हो गया जिसे मौत का उसका जीवन ही बदल जाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गौतम राजा था बुद्ध कैसे बना मौत को देखकर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। देखते हम भी हैं देखिए उसने भी पर उसे दृढ़ हो गई। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। एक तमिलनाडु के बड़े बहुत बड़े संत हुए हैं इतना ऊंचा जीवन उनका साथ संगत जी वो कभी कोई उपदेश नहीं देते थे कोई लेक्चर कोई कथा कोई प्रवचन नहीं कोई भी आदमी उनके पास आता मौन रहते थे बस 5 दिन अपने साथ रखते थे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इतना ऊंचा जीवन जो 5 दिन उनके साथ रह जाता उसका जीवन बदल जाता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। प्रैक्टिकल लाइफ कोई भी आता ज्ञान दो 5 दिन हमारे पास रहो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो अपनी बायोग्राफी में लिखते हैं कि मैं मुझे इस तरफ कैसे जुड़ा मैं कैसे इस पदवी को प्राप्त हुआ। कहने लगे 16 साल की मेरी उम्र 16 साल की मेरी उम्र मैं छत पर लेटा हुआ था अचानक मेरे मन में ख्याल आया एक अर्थी को देखकर अर्थी जा रही है किसी की देखकर बस देखा उसे ख्याल आया कि मुझे भी मरना है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। 16 साल की उम्र में उन्हें ऐसे लगा कहने लगे कि जैसे अभी मुझे अभी मर जाना है मेरी मौत आ गई है और मैंने अपने शरीर को अकड़ा लिया क्योंकि जब मौत आती है शरीर अकड़ जाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। स्टिफ कर लिया उसे और लेटा रहा 15 मिनट और मुझे ऐसे महसूस हुआ जैसे मेरी आत्मा मेरे शरीर से अलग हो गई है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उस 15 मिनट में एक मौत की अर्थी देखकर उनका जीवन पलटी खा गया 16 साल की उम्र में। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। यहाँ पर हम कई अर्थियों के साथ शमशान घाट जाते हैं जीवन वही का वही। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सारे बोलिए धन गुरु नानक। डर मत जाओ आज मौत का टॉपिक है कोई बोल ही नहीं रहा। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। जिस चीज से हम डरते हैं ना गुरबानी कहती है उसे हर पल याद रख। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कई लोग सोचते होंगे सुबह सुबह भाई साहब ने कौन सा टॉपिक ले लिया मौत जिसे हम भूलना चाहते हैं ये याद करा रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। लोग शमशान घाट की तरफ से नहीं गुजरते शमशान घाट के आसपास की प्रॉपर्टी भी सस्ती होती है कोई खरीदता नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पर वाणी बार बार ताकीद करती है गुरु नानक पाशा के शब्द में हर पंक्ति ताकीद कर रही है कि हम आदमी हाँ एक दमी दम आया तो आदमी दम नहीं आया तो मटकी में। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। गुरबाणी अनुसार 3 प्रकार की मौत होती है सात संगत जी।
एक प्रकार की मौत तो वो जो सबको आनी ही आनी है, चाहे कुछ भी कर ले कोई बच नहीं सकता। जो आया सो चल सी, सबको आई वारी है, सबकी वारी आनी है, कोई नहीं बच सकता। पर बाकी दो तरह की मौत किसी विरले को आती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। और गुरु नानक पातशाह कहते हैं अगर उस प्रकार की मौत तूने तुझे आ गई फिर इस मौत से डर नहीं लगेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। आओ दो पंक्तियां पढ़े फिर विचार आगे बढ़ाते। हम आदमी हाँ एकदमी, हम आदमी हाँ एकदमी, मोहलत मौत न जाना, मोहलत मौत न जाना, मोहलत मौत न जाना, हम आदमी हाँ एकदमी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। दूसरी प्रकार की मौत ये गुरुमुखों को होती है, आत्मिक मौत। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। वो क्या कहते हैं, आखा जीवा विसरे मर जाऊं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर प्रभु मैं तेरा नाम लेता हूं तो मैं जीता हूं, जिस सेकंड मुझे नाम भूल जाए ऐसा लगता है मेरी मौत आ गई। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मुस मुस रोवे कबीर की माई, ए बालक कैसे जीवे रघुराई। कबीर जी कहते हैं माता अब मैं काम नहीं करूंगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। माता कहने लगी पहले ही काम नहीं करता, थोड़ा सा करता है वो भी कहता है नहीं करूंगा, हुआ क्या। कबीर जी कहते जब मैं सुई में धागा डालता हूँ, जुलाए थे सुई में धागा डालते वक्त एक क्षण से भी सौवां हिस्सा साथ संग जी, कहने लगे मुझे प्रभु भूल गया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। सुई में धागा डालते वक्त सुरत धागे और सुई की तरफ चली गई, सुरत प्रभु से टूट गई, कहने लगे मैं काम नहीं करूंगा, ऐसे लगा जैसे मेरी मौत हो गई। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। हम तो कई जन्मों से मरे पड़े हमें पता ही नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और हमें फर्क भी नहीं पड़ता। ये मौत गुरुमुखों को आती है, मनमुखों को नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। और तीसरे प्रकार की मौत, शब्द मरो फिर जीवो सद ही। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। शब्द मरो फिर जीवो सद ही, ता फिर मरण न होई। जिसने गुरु के शब्द को अपना लिया, अपने मन को जीते जी मार लिया, उसकी फिर आत्मिक मौत नहीं होती। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और ये दुनियावी मौत का तो उसे डर ही नहीं रहता। कबीर जी कहते हैं जिस मरने ते जग डरे मेरे मन आनंद। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सारा संसार जिस मौत से डरता है मैं वेट कर रहा हूँ वो कब आएगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। मेरे मन आनंद मरने ही ते पाई है पूरन परमानंद। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। ये मौत को बार बार वाणी याद क्यों दिलाती है, उसकी वजह क्या है? क्योंकि जिसे ये मौत दृढ़ हो गई ना सात संगत जी, फिर वो बहुत सारी गलतियां हैं जीवन में जो हम करते हैं लगातार वो होनी बंद हो जाती हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। कृष्ण जी कहते हैं ना जब भी कोई काम करने जाओ मन में दुविधा हो करूं या ना करूं। दुविधा कब होती है, जब हमें डाउट हो कि हम सही कर रहे हैं या गलत कर रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। जब हम पाप करने जाते हैं मन में दुविधा होती है करें कि ना करें इसका लेखा तो देना पड़ेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। कृष्ण जी ज्ञान देते हैं, कहने लगे जब भी मन में दुविधा हो आईने के सामने खड़े हो जाओ और अपने आप से पूछो अगर ये तेरी जीवन का आखिरी दिन हुआ तो जो
काम करने जा रहा है वो करेगा कि नहीं करेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, जवाब तुझे मिल जाएगा काम करना है या नहीं। क्योंकि अगर इंसान को पता है मर जाना है कल, हफ्ते बाद ही पता चाहे चले मर जाना है, जीवन बदल जाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हॉस्पिटल में अच्छे अच्छों को मैंने बदलते देखा है, हॉस्पिटल का बेड ऐसी चीज है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सारे जीवन जिसने पाप कमाए हो हॉस्पिटल में माफिया मांगता है, वो उसे पता चल जाता है कि मुझे सजा क्यों मिल रही है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मौत सामने दिखाई देती है। बात की गहराई को पकड़ना, हम अगर पता चल जाए 7 दिन बाद मौत है तब भी जीवन पत्र पलटी खा जाए, गुरु नानक पाशा कहते हो तो 7 दिन की बात करता है, 7 मिनटों की, 7 पल भी नहीं, 1 पल। ये श्वास अंदर लिया है तो आदमी है, दम है तो आदमी, पता नहीं दूसरा श्वास आना है कि नहीं आना है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। हम आदमी हाँ एक दमी, हम आदमी हम एकदमी, हम आदमी हम एकदमी, मोहलत मौत न जाना, मोहलत मौत न जाना, मोहलत मौत न जाना, एकदमी हम आदमी हम एकदमी, हम आदमी हम एकदमी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। एक जमींदार, बहुत जायदाद, बहुत धन उसके पास, बुजुर्ग हो गया, अपने 4 बेटों को बुलाया, अपनी जायदाद के 5 हिस्से किए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। 5वां हिस्सा अपना रखा, 4 बेटों को बांट दिया और कहने लगा ये जो मेरा हिस्सा है, काफी बड़ी रकम थी, उसने अपने कमरे में दीवार की ईंटें निकालकर वो रकम वहां रख दी कि मैं इस किसी नेक काम में लगाऊंगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कि अपना है तो अपने हाथों से मैं नेक काम में लगाऊंगा। रोज सोचता है कल करता हूं, कल करता हूं, कल करता हूं, पर कर ना सका। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बीमार पड़ गया, बिस्तर पर लेटा हुआ है, अब हालत ये हो गई, वाणी कहती है श्रवण कीजिए। नैनो नीर वह तन खीना, पै भेष दुधवानी, रुदा कंठ शब्द नहीं उचरे, अब क्या करे घर से बोलिए धन गुरु नानक। पाछा कह रहे हैं एक समय आना है कि तू बोलना चाहेगा तेरी जबान बोल नहीं पाएगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तेरा शरीर तेरा साथ नहीं देगा, देखना चाहेगा देख नहीं पाएगा। ये बुजुर्गी की हालत बताई है, बुढ़ेपे की। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जो कुछ करे सोई अब सार, फिर पछतावो ना पावो पार। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पाशा कहते यही समय अपने हाथ से जो करना चाहे कर ले, ये मत सोच कि कल करूंगा, कल का पता नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर जी भी गया बुढ़ा हुआ शेख फरीद कंबन लगी देह, जे 100 वर्या जीवन, अगर तू 100 साल भी जी जाएगा भी तन हो सीखे, मरना तो फिर भी पड़ेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
अब लेट गया है बिस्तर पर, जबान चल नहीं रही, आखिरी सांसें ले रहा है। रिश्तेदार भी आसपास खड़े हैं, बच्चे भी खड़े हैं, पर उसका ध्यान है दीवार की तरफ कि मैंने नेक जगह पर कमाई को लगाना था पर लगा नहीं पाया। अब इशारा कर रहा है, बच्चों को कह रहा है कि वहां मेरी कमाई है, इसे नेक जगह पर लगा देना। बच्चे भी जानते हैं कि पिताजी ने यहां पर रखा है सामान, धन यहां पर रखा है दीवार के अंदर। वो इशारे कर रहा है दीवार की तरफ, रिश्तेदार पूछते भाई क्या कह रहा है। बच्चों का मन बेईमान, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, इतनी बड़ी रकम दान में दे दें। रिश्तेदारों को पता चल गया तो वो तो दान करवा देंगे, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अब पिता इशारा कर रहा है दीवार की तरफ, रिश्तेदार पूछ रहे भाई दीवार की तरफ क्यों इशारा कर रहे हैं, कुछ तो कारण है। बच्चे कहते हैं पिता कह रहा है कि सारा जीवन ईंटे लगाने में लगा दी, नाम नहीं जपा मैंने, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, घर बनाने में सारा जीवन गवा दिया। अब बता नहीं रहे सच्चाई कि धन है, क्योंकि पता चल गया रिश्तेदार कहेंगे बांटो, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अपने ही बच्चे, मन बेईमान हो गया। और ये कोई अतकथनी नहीं है साथ संगत जी, मेरे परम मित्र वो जा चुके हैं संसार से, नाम नहीं लूंगा, उनके घर वाले यहीं बैठे हैं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। इतनी ऊंची अवस्था थी उनकी कि हम लोग तो कहते हैं ना, गुरु साहब जी कहते 10% दान करना चाहिए, वो 50% दान करते थे, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मेरे सामने एक आदमी को देते थे 50%, वो बड़ा नेक आदमी जिसे वो देते थे कि 50% कमा के लाते थे, हर महीने उसे दे देते थे बड़ी रकम, कि कोई भी किसी का इलाज करना हो, कोई गरीब आए तो वो पैसे उसे देकर उसका इलाज कराएंगे। रकम जमा करते गए, इलाज किसी का कराया नहीं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। उस आदमी को देते गए कि अच्छे काम में लगाना है, नेक काम में लगाना है, कोई जरूरतमंद आएगा उसका इलाज कराना है, हॉस्पिटल में पैसे नहीं है तो हम यहां से देंगे, जमा करते गए चले गए। अचानक ही जाता है कोई, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, कोई चिट्ठी तो आती नहीं भाई कि आज हफ्ते बाद लेने आएंगे, चले गए। अब चले गए तो वो जो नेक आदमी था उसके ऊपर भी बड़ी कृपा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, करना तो उसे ये चाहिए था नेक काम में लगा दे, पर वो इतना नेक निकला उसने वो धन लाकर उनके घर वालों को दे दिया, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मैं कहता रह गया भाई उसने दिया था मेरे सामने नेक काम के लिए, तुम्हारा फर्ज है उसे नेक काम में जाके लगा दो, जहां भी तुम्हें सही लगे वहां पे लगा दो, कोई छोटा सा हॉस्पिटल खोल दो, कुछ कर दो गरीबों के लिए। पर कहने लगा नहीं, उनके घर वालों को दे देते, जबकि उनके घर वालों को किसी चीज की कमी नहीं, उनके घर वालों को दे दिया, उन सब ने आपस में बांट लिया, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अभी उसके मन की इच्छा मन में ही रह गई, क्यों? क्योंकि हमें लगता है कि मौत अभी नहीं आएगी, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इस गलत फहमी में हम रह जाते हैं, हमें लगता है कि उसको हम जला के आए हैं, हमें अभी काफी साल जीना है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये नहीं सोचते जैसे जला के आ रहे हैं, उसने कौन सा टेलीफोन करके बताया था कि साल बाद जाऊंगा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाबा आनंद सिंह जी वचन करते थे, जो कुछ करना है अपने हाथ से करके जाओ, अपने हाथ से। दास बैठा था गुरुद्वारे में कमरे में, एक बुजुर्ग माता आई मेरे पास, हाथ में प्रॉपर्टीज के पेपर, कहने लगी कि मैं ना बुजुर्ग हो गई हूं, बच्चों में तो जायदाद बांट दी है मैंने, मैं चाहती हूं कि ये पेपर मैं अमृतला ट्रस्ट के नाम कर दूं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, ये मेरी जायदाद है, मेरे मरने के बाद आप इसे अच्छे नेक कामों में लगा देना, इतनी सेवाएं चलती हैं आपकी उसमें लगा देना। मैंने हाथ जोड़े, माता तू लाखों रुपए के बदले 1000 की सेवा करने चाह, तू अभी कर जा, इस चक्कर में मत डाल, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कल को तू चली गई, हमने पेपर लेके गए कोर्ट में, तेरे रिश्तेदार तेरे बच्चे सारे उठ खड़े होंगे, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, और अमृतला ट्रस्ट का नाम अलग खराब करेंगे भाई, ये जायदाद पे कब्जा करते हैं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बोलो तुझे करना तो जीते जी कर जा सेवा, पेपर वगैरह हमको मत दे के तेरे जाने के बाद हम जाके वो जायदाद ले लें, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाबा आनंद सिंह जी वचन करते थे, कई लोग कहते हैं पाठियों को पैसे दे जाते हैं कि हमारे मरने के बाद हमारा पाठ कर देना, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बच्चों को कहती है मरने के बाद मेरा पाठ करा देना, कहते थे अपना पाठ करवा कर जाओ, कर जाओ, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मरने के बाद भी तो तुमने ही करना है, तुम्हारे लिए ही होना है ना, खुद कर जाओ, खुद कर जाओ, खुद जीते जी करवा लो अपना पाठ, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। क्योंकि
हम आज में हम एक दमी हम आज में हम एक दमी मोहलत मौत न जाना मोहलत मौत न जाना मोहलत मौत न गुरु हरगोविंद साहब जी विराजमान है। बादशाह जहांगीर दर्शन करने आया, गुरु साहब जी ने उसे भी सिंहासन दिया, वो भी सिंहासन पर बैठा है, बहुत सारी संगत बैठी है। बादशाह जहांगीर ने नोट किया कि इतनी संगत में इतनी जवान लड़कियां बैठी हैं खूबसूरत, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और गुरु हरगोविंद साहब जी भी बड़े जवानी में हैं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो उन्हें पहचान नहीं पाया अभी तक कि वो खुद निरंकार हैं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और इतने सारे धन पदार्थ लोग चढ़ा रहे हैं, माया का ढेर लगा है, अंबार लगा है। जहांगीर ने सवाल किया, अच्छा एक सवाल है गुरु हरगोविंद साहब जी छेवे गुरु नानक कहने के, पूछो भाई। कहने का मुझे बात समझ में नहीं आती, आप भी जवान हो, यहाँ पर काफी खूबसूरत जवान लड़कियां भी बैठी हैं संगत में, इतना धन का अंबार भी लगा है, आपका मन डोलता नहीं होगा, मैं नहीं मानता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। क्या आपका मन डोलता नहीं इतना धन देखकर, इतना रूप देखकर? तो गुरु हरगोविंद साहब जी ने इतना प्यारा जवाब दिया साध संगत जी, असल में तो वो खुद भगवान, खुद निरंकार सृष्टि के धरती पर आए, पर उसे समझाने के लिए, हम जैसों को समझाने के लिए ज्ञान दिया। प्यार से बोलिए दान गुरु नानक। कहने लगे, हमने अपने पास दो दैवी गुण रखे हैं, और ये जो दो दैवी गुण जिसके पास होंगे उसकी सुरत कभी नहीं डोल सकती है। प्यार से बोलिए दान गुरु नानक, धन गुरु नानक। वो देवी गुण कौन से? कहने लगे, एक हमने मौत को याद रखा है, हमने मौत को याद रखा है कि अगला पल है कि नहीं हमें नहीं पता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और जिसे मौत याद रहे उसे कुछ भी नहीं भाता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। शमशान घाट में किसको क्या भाता है पूछकर देखो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और दूसरा, एक हमने मौत को याद रखा है, दूसरा हमने अल्लाह को याद रखा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मौत को याद रखा है, अल्लाह को याद रखा है, इसलिए हमारा मन नहीं डोलता, यह हमारे लिए ज्ञान है। सिंपल सी बात है, जो मौत को याद रखेगा भगवान तो भूलेगा ही नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। उसे याद रखने का सबसे आसान तरीका है, कबीर जी के वचन है, कोई 100 बार शमशान घाट किसी के साथ चला जाए अर्थी को छोड़ने, 100 बार कहते थे उसे कम से कम 84 तो नहीं भुगतनी पड़ेगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर पापी भी होगा अत का, फिर से मनुष्य जन्म मिल जाएगा, क्योंकि इतनी बार मौत देखेगा, इतनी बार भगवान को याद करेगा, इतनी बार राम नाम सत्य कहेगा, सत्य नाम श्री वाहेगुरु कहेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक।
बस इस ज्ञान को पकड़ लो जो गुरु हरगोविंद साहब जी ने दिया है। मौत को याद रखो हर वक्त, कोई भी गलत काम करने से पहले सोच लो। बाबा नंद सिंह जी कहते थे ये मजाक नहीं है, वो सांप की बात याद कर लिया करो। जो आदमी कहता है कि मेरी अमृत वाली नींद नहीं खुलती, बाबा नंद सिंह जी उसके बेटे से कहते हैं कुछ कान में, वो जब अमृत वाले आंख नहीं खुलती तो बेटा कहता है पिताजी पलंग के नीचे 4 फुट लंबा सांप जाते देखा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो डंडा लेकर आ जाता है, सांप को ढूंढता है, बेटा कहता है सांप नहीं है, महापुरुषों ने कहा था। और जब महापुरुषों के पास मिलता है तो महापुरुष समझाते हैं कैसे नींद खुल गई, कहता था नींद नहीं खुलती, सांप के नाम पर खुल गई, डर लगा मौत कहा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कहने लगे ये मजाक नहीं है, सच्चाई है, ये काल रूपी सांप हर एक के सर पर खड़ा है, कब किसको डसेगा किसकी बारी है नहीं पता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और अगर डस लिया तो जब डस लेगा मौत के बाद जब निरंकार के सामने हाजिरी होगी तो ये नहीं पूछा जाएगा दुकान खोली थी कि नहीं, ये पूछा जाएगा नित्यनेम किया था इसने कि नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। नाम जपा था कि नहीं। कहते थे जब अमृत वेले आलस आए इस काल रूपी सांप को याद कर लिया करो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर ऐसे ही मर गया बिना अमृत वेले संभाले तो गुरु को क्या मुंह दिखाऊंगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। कितनी प्यारी पंक्तियां हैं। जब लग दुनिया रही है नानक, किछ सुनिए किछ कहिए, किछ सुनिए कुछ कहिए, गुरु नानक पाशा का शब्द है कि जब तक तू दुनिया में है कुछ सुन कुछ कह, बात की नहीं बात की है यहाँ पर, बाणी सुन बाणी बोल। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। प्रभु की उस्तत सुन प्रभु की उस्तत कर, जब तक तेरा शरीर है तेरे पास लाभ उठा ले। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सत्संगत में बैठ नाम जप नाम सुन, जब लग दुनिया रही है नानक, किछ सुनिए किछ कहिए। जब लग दुनिया रही है नानक, जब लग दुनिया रही है नानक, किछ सुनिए किछ कहिए। किछ सुनिए किछ कहिए। पाल रहे हम रहने न पाया, पाल रहे हम रहने न पाया, जीवत या मर रही है, जीवत या मर रही है, ओ जीवत या मर रही है, जीवत या मर रही है, आदमी हाँ एकदम हम, आदमी हाँ एकदम मोहलत मौत न जाना, मोहलत मौत न जाना, मोहलत मौत न जाना, मोहलत मौत न जाना, आदमी हाँ एकदम हम, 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 आदमी हाँ एकदम।
मोहलत मौत न जाना ਜਾਂ ਰਹਿਣਾ ਨਾਹੀਂ ਐਤ ਜਗ ਤਾਂ ਕਾਇਤ ਗਾਰ ਵਹੰਡੇ ਹੈ ਬਾਣੀ ਕਹਿਤੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਤੁਝੇ ਗਿਆਨ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਤੂਨੇ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਮੇਂ ਰਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਤੋ ਕਿਸ ਬਾਤ ਕਾ ਅਹੰਕਾਰ ਕਰਤਾ ਹੈ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਮੰਦਾ ਕਿਸੇ ਨਾ ਆਖੀਏ ਪੜ ਅੱਖਰ ਇਹੋ ਬੁੱਝੀਏ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਅਗਰ ਤੁਝੇ ਗਿਆਨ ਹੋ ਗਿਆ ਸੱਚਮੁੱਚ कभी भी किसी को बुरा नहीं कहेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कहते सारा ज्ञान लेकर सारा पढ़ाई कर एक अक्षर बूझ ले क्या मंदा किसे ना आखी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। किसी को बुरा मत बोल पढ़ अक्षर एहो बुझी है मुंह रखे नाल ना लुझी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर तुझे कोई लगता है कि मुंह रखे है मुंह रख का भाव होता है जो अपने मुख को आगे रखे दिमाग को पीछे बोले पहले सोचे बाद में। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ऐसे आदमी से उलझ मत दूर हो जा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक ज्ञान है जा रहना नहीं ऐत जग ता कायत गार भंडी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। पातशाही दसवीं कवियो बाच बेनती चौपाई अमरी करो हाथ दे रचा पूरन होए चित के इच्छा तब चरणन मन रहे हमारा अपना जान करो प्रत पारा हमरे दुष्ट सब है तुम कहो आप हाथ दे मोए बचाओ सुखी बसे मोरो परवारा सेवक सिख सब कर तारा मोर अच्छा निज कर दे करिए सब रन को आज संगरिए पूरन होए हमारी आशा और भजन के रहे प्यासा तुम्हें छाड़ कोई और ना क्या जो पर चाहो सो तुम ते पाओ सेवक सिख हमारे तारी है सुन सत्र हमारे मारी है आप हाथ दे मुझे उभरी है अर्ध काल का त्रास नवरी है वो जो सदा हमारे पछा यस तुझ जो करियो रचा राख ले मुझे राखण हारे साहिब संत साहिब प्यारे दीन बांधु दुष्टन के हंदा हो पुरी ततर दस पंता काल पाए ब्रह्मा बप तरा काल पाए सब जो अवतरा काल पाए कर भीषण प्रगासा सकल काल का किया तमासा जमन काल जो की शिव कियो वेद राज ब्रह्मा जो थियो जमन काल सब लोक सवारा नमस्कार है ताए हमारा जमन काल सब जगत बनायो देव दैत जग छन उपजायो आद अंत के अवतारा सोई गुरु समझो हमारा नमस्कार तिस ही को हमारी सकल प्रजा जिन आप सवार सेवकन को शिव गुण सुख दियो सतरन को पल मोहबत कियो कट कट के अंतर की जानत भले बुरे की पीर पछानत चीटी ते कुंजर अस्तोला सब पर कृपा दृष्ट कर भोला संतन दुख पाए ते दुखी सुख पाए साधन के सुखी एक एक की पीर पछान पट पट के पट पट के जान जब उदकर्क करा कर तारा प्रजा तर्क तब दे अपारा जब अकर्क करतो कब मैं बिन तो देत
तर सब जेते बदन श्रेष्ठ सब धार आप आपने बोझ उतार तुम सब ही ते रहत निरालम भेद भेद अरे आलम निरंकार निर्विकार निर्लंब आद अनिल अनाद असंभव तांका मूल उचार तुभेदा को पेवन पाप तुभेदा तांको कृपान अनुमान महामूल कछ भेद न जाने महादेव को कहत सदा शिव निरंकार का चिन्हत न पेव आप आपनी बुद्ध है जेती पिन पिन तोय तुमरा लखा न जाय पसारा कुछ सजा प्रथम संसारा एक रूप अनूप स्वरूपा अंत पयोराव कई कोपा अंडज जेरज से तज कीनी कुछ खान बहो रच देने कहूं कुल राजा अब बैठा समट प्यो संक्रिय बैठा सगरी श्रेष्ठ दिखाए अचंभव आद जुगाद स्वरूप से अंभव अब रक्षा मेरी तुम करो करो दुष्ट जिते उठवते उत पाता सगल मलेश करो रण काता जे अस तुझ तव सरणी परे के दुष्ट दुख तव मरे उर्क जवन पग परे तिहारे के तुम संकट सब तारे जो कल को एक बार ते है आके काल निकटने है रक्षा होई ताए सब काला दुष्ट अरिष्ट करे तत्काला कृपा दृष्ट संजाय निहारो आके ताप तनक मोहर और तो सिद्ध कर्म सब होई दुष्ट छा छै सके न कोई एक बार जिन तुम्हें संभारा पास ते ताए जिन नर नाम ते हारो कहा दुष्ट भोग ते रहा खड़ग केत में शरण तिहारी आप हाथ दे ले ओ मुबारी सर्व डोर मो सहाई दुष्ट भोग ते ले ओ बचाई खड़ग केत में शरण तिहारी आप हाथ दे ले ओ मुबारी सर्व डोर मो सहाई दुष्ट भोग ते ले ओ राम कली महला तीजा नंद क्यूंकार सतगुरु प्रसाद आनंद पिया मेरी माए सतगुरु मैं पाया रगर तन परवार परिया शब्द गावने आया कहे नानक आनंद हुआ सतगुरु मैं पाया हर नाल रतु मन मेरे दुख सब विसारना सब नांग समरथ स्वामी सुख मनो विसारे साचे साहिबा क्या नहीं करते रह सदा सिद्ध सलाह तेरी नाम मन वसावे कहे नानक सच्चे साहिब क्या नहीं कर तेरे सच नाम मेरा आधारो सच नाम आधारो पर शांत सुख मन आयुष्या जे निचा सब पुजाया कहे नानक सुनो संतो सब तरो पे आरो सच नाम मेरा आधारो वजे काल खंड कुमारिया कहे नानक तैसक हो अत करन दवाजी पार ब्रह्म पाया पुत्र सगले सूरे संत सजन पै सबसे पूरे गुर के जान सुनते कहते पवित्र सतगुरु रहा पर पूरे अनंत नानक गुरु चरण लग गुरु चरण वाजे अनहद तूरे जी आनंद सुनो वड पागियो सलोक पम गुरु पाणी पिता माता तरत महत दिवस रात दोदा हिदाया खेले सगल जगत चंगियाईया बुरियाईया वाचे धर्म हदूर करमी आपो अपनी के नेड़े के दूर।
ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਤੇ ਆਇਆ ਗਏ ਮੁਸਕਤ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੀਤੀ ਛੁਟੀ ਨਾ ਭੁੱਲਾ ਚੁੱਕਾਂ ਦੀ ਕਿਵਾਂ ਬਖਸ਼ਣੀ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਓ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ तेरे चरणों में मैंने जब से गुरु जी अपना शीश झुकाया है बिन मांगे भर दी झोली मेरी तुझसे ही सब कुछ पाया है शुक्राना गुरु जी तेरा शुक्राना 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 शुक्राना दिन रैन गुरु जी तेरा शुक्राना शुक्राना दिन रैन गुरु जी तेरा शुक्राना हर पल तेरी याद में गुजरे श्वास श्वास तेरा गुण गाना शुक्राना गुरु जी तेरा शुक्राना शुक्राना गुरु जी तेरा शुक्राना दरबार बुलाया चरणों से लगाया शुक्राना मुझे अपना बनाया कभी ना ठुकराया दरबार बुलाया चरणों से लगाया शुक्राना मुझे अपना बनाया शुक्राना कभी ना ठुकराया मेरे मन मंदिर में गुरु जी तेरी सुंदर छवि समाई है मेरा हाथ पकड़ के गुरु जी तुमने सदा सच की राह दिखाई है शुक्राना गुरु जी तेरा शुक्राना शुक्राना गुरु जी तेरा शुक्राना विश्वास जगाया मैंने तुझको है पाया शुक्राना सत्संग में बुलाया मुझे खुद से मिलाया शुक्राना विश्वास जगाया मैंने तुझको है पाया सत्संग में बुलाया मुझे खुद से मिलाया शुक्राना दिन रैन गुरु जी तेरा शुक्राना शुक्राना दिन रैन गुरु जी तेरा शुक्राना शुक्राना दिन रैन गुरु जी तेरा शुक्राना शुक्राना दिन रैन गुरु जी तेरा शुक्राना।
जय गुरु जी की। अब हम मंत्र जाप करेंगे। नमः शिवाय। शिव जी सदा नमः।
जय गुरु जी की। गुरु नानक घन गुरु नानक धन गुरु नानक धन गुरु नानक धन गुरु नानक। जो ग्राउंड फ्लोर पर मरीज बैठे हैं, बाहर से आए हैं हॉस्पिटल से, उन्हें ये पेपर जरूर दे दिए जाए, वो वांझे ना रह जाए। एक बात यहां पर दास स्पष्ट कर दे साथ संगत जी, जो शब्दों का जाप दास कराने जा रहा है, मेरी जगह कोई दूसरा कोई भी बैठा होगा ना, आप में से भी कोई, तो भी ये वही चमत्कार करेगी जो मेरे बोलने से होने वाला है। कहने का भाव, ये इसलिए देह अरोग नहीं होगी हमारी क्योंकि ये मैं करा रहा हूं, ये इसलिए होगी क्योंकि ये गुरबाणी की ताकत है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक। मेरे पास कई लोग आते हैं कि हमारी देह अरोग हो जाएगी ना, हम आएंगे यहां पर, मैंने कहा मेरे कहने से नहीं होगी, ये आपकी भावना से होगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक धन गुरु नानक धन गुरु नानक। जैसी जैसी भावना तैसा तैसा फल। गुरु मेहर करे हमें सुनने की, मन जोड़कर जपने की सुमत बख्शे, कृपा करे। आओ अब मन बिरत्या एकाग्रचित कर लीजिए, पीठ सीधी कर लीजिए, सावधान हो जाइए बिल्कुल, और सेवादारों से बेनती, किसी भी प्रकार का शोर ना होने दे, किसी भी प्रकार का। गुरु मेहर करें कि बिल्कुल मन एकाग्रचित तो हो जाए। गुरु नानक पातशाह मेहर करके हमारा मन अपने चरणों से जोड़ ले। मेरे देह में भी रोग है, इसकी देह में भी रोग है, ये भी बीमार हैं, हम सब बीमार हैं, किसी को छोटी बीमारी किसी को बड़ी। गुरु मेहर करें, गुरु नानक मेहर करें, तक की नहीं हो सकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक। ये गुरु नानक की मेहर के बिना हो सकता है? इतनी संगत रात को जुड़ी बैठी है संगत में, सत्संगत में, ये गुरु नानक की मेहर है यहाँ पर विशेष। आओ सब मिलकर पढ़े धन गुरु नानक धन गुरु नानक। पहले 13 बार मूल मंत्र का जाप, फिर उसके बाद इन शब्दों का जाप। एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वय अकाल मूरत अजूनी सैपहू गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक हो से भी सच। एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वय अकाल मूरत अजूनी सैपहू गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच। एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वय अकाल मूरत अजूनी सैपहू गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक हो से भी सच। एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वय अकाल मूरत अजूनी सैपं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक हो से भी सच। एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वय अकाल मूरत अजूनी सैपहू गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसि भी सच। एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वय अकाल मूरत अजूनी सैपहू गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसि भी सच। एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैपहू गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसि भी सच। एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत
अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच एक ओंकार सतनाम कर्ता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच एक ओंकार सतनाम कर्ता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच एक ओंकार सतनाम कर्ता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच एक ओंकार सतनाम कर्ता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच एक ओंकार सतनाम कर्ता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच एक ओंकार सतनाम कर्ता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच धन गुरु नानक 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 बाणी गुरु गुरु है बाणी गुरु है बाणी विच बाणी अमृत सारे अमृत सारे बाणी गुरु गुरु है बाणी गुरु है बाणी विच बाणी अमृत सारे गुरबाणी कहे गुरबाणी कहे सेवक जन माने परतख गुरु निस्तारे तीने ताप निवारण हारा दुख हंता सुख रास तीने ताप निवारण हारा दुख हंता सुख रास ताको बिघन ना को लागे जाकी प्रभ आगे अरदास ताको बिघन ना को लागे जाकी प्रभ आगे अरदास दुख हंता सुख रास ताको बिघन ना लगे जाकी प्रभ आगे अरदास प्रभु आगे अरदास मलार महला चौथा हे गोविंद हे गोपाल हे दयाल लाल
हे गोविंद, हे गोविंद, हे गोपाल, हे गोपाल, हे दयाल लाल, हे दयाल लाल, प्राण नाथ, प्राण नाथ, अनाथ सखे, अनाथ सखे, दीन दर्द निवार, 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 हे समरथ, हे समरथ, अगम पूरन, अगम पूरन, मोह माया धार, मोह माया धार, मोह माया धार, मोह माया धार, अंधकूप, अंधकूप, महापयान, महापयान, नानक पार उतार, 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 बाणी गुरु, बाणी गुरु, गुरु है बाणी, गुरु है बाणी, विच बाणी, विच बाणी, अमृत सारे, अमृत सारे, विच बाणी, विच बाणी, अमृत सारे, अमृत सारे, गुरबाणी कहे, गुरबाणी कहे, सेवक जन माने, सेवक जन माने, परतख गुरु निस्तारे, परतख गुरु निस्तारे, परतख गुरु निस्तारे, परतख गुरु निस्तारे, कोर दुख्यं, कोर दुख्यं, अनिक हत्यं, अनिक हत्यं, जन्म दारिद्रं, जन्म दारिद्रं, महाविख्यातं, महाविख्यातं, कोर दुख्यं, कोर दुख्यं, अनिक हत्यं, अनिक हत्यं, जन्म दारिद्रं, जन्म दारिद्रं, महाविख्यातं, महाविख्यातं, मिटंत सगल, मिटंत सगल, सिमरंत हर नाम, सिमरंत हर नाम, नानक जैसे, नानक जैसे, पावक कासट, पावक कासट, पसमंग करोत, पसमंग करोत, नानक जैसे, नानक जैसे, पावक कासट, पावक कासट, पसमंग करोत, पसमंग करोत, दुख्यं अनिक हत्यं जन्म दारिद्रं महाविख्यातं मिटंत सगल सिमरंत हर नाम नानक जैसे पावक कास्ट भस्मं करोत। पौड़ी पौड़ी लल्ला लावो, लल्ला लावो, औखद जाहु, औखद जाहु, दुख दर्द, दुख दर्द, तह मिटह खिनाहु, तह मिटह खिनाहु, दुख दर्द, दुख दर्द, तह मिटह खिनाहु, तह मिटह खिनाहु, दुख दर्द, दुख दर्द, तह मिटह खिनाहु, तह मिटह खिनाहु, नाम औखद, नाम औखद, जह हृदय हितावे, जह हृदय हितावे, ताहे रोग, ताहे रोग, सुपने नहीं आवे, सुपने नहीं आवे, हर औखद, हर औखद, सब घट है भाई, सब घट है भाई, गुर पूरे बिन, गुर पूरे बिन, विद ना बनाई, विद ना बनाई, गुर पूरे, गुर पूरे, संजम कर दिया, संजम कर दिया, नानक तौ फिर, नानक तौ फिर, दुख ना थिया, दुख ना थिया, नानक तौ फिर, नानक तौ फिर, दुख ना थिया, दुख ना थिया, नानक तौ फिर, नानक तौ फिर, दुख ना थिया, दुख ना थिया, बाणी गुरु, बाणी गुरु, गुरु है बाणी, गुरु है बाणी, विच बाणी, विच बाणी, अमृत सारे, अमृत सारे, गुरबाणी कहे, गुरबाणी कहे, सेवक जन माने, सेवक जन माने, परतख गुरु निस्तारे, परतख गुरु निस्तारे, परतख गुरु निस्तारे, परतख गुरु निस्तारे, श्लोक, श्लोक, दीन दर्द दुख पंजना, दीन दर्द दुख पंजना, कट कट नाथ अनाथ, कट कट नाथ अनाथ, शरण तुम्हारी आयो, शरण तुम्हारी आयो, नानक के प्रभु साथ, नानक के प्रभु साथ, शरण तुम्हारी आयो, शरण तुम्हारी आयो, नानक के प्रभु साथ, नानक के प्रभु साथ,
दीन दर्द दुख पंजना कट कट ना शरण तुम्हारी आयो नानक के प्रभु साथ शरण तुम्हारी आयो नानक के प्रभु साथ भैरव महल्ला चौथा भैरव महल्ला चौथा उठत सुखिया उठत सुखिया बैठत सुखिया बैठत सुखिया भाव नहीं लागे भाव नहीं लागे जहाँ ऐसे बुझिया जहाँ ऐसे बुझिया राखा एक हमारा स्वामी राखा एक हमारा स्वामी राखा एक हमारा स्वामी सगल घटाका अंतर जामी सोए अचिंता सोए अचिंता जाग अचिंता जाग अचिंता जहां कहां प्रभ तू वर्तन्ता घर सुख वसिया बाहर सुख पाया कहो नानक गुरु मंत्र दृढ़ाया घर सुख वसिया बाहर सुख पाया कहो नानक गुरु मंत्र दृढ़ाया बाणी गुरु गुरु है बाणी विच बाणी अमृत सारे गुरबाणी कहे सेवक जन माने प्रतख गुरु निस्तारे प्रतख गुरु निस्तारे प्रतख गुरु निस्तारे एक आस हर मन रखो एक आस राखो मन माहे एक आस राखो मन माहे एक आस राखो मन माहे सर्व रोग नानक मिट जाहे सर्व रोग नानक मिट जाहे एक आस राखो मन माहे राखो नानक मिट जा सोरठ महल्ला पंजवा गए कलेश रोग सब नासे प्रभ अपने कृपा धारी आठ पहर आराधो स्वामी पूरन घाल हमारी हर जियो तू सुख संपत रास हर जियो तू सुख संपत रास
ਸੋ ਸੁਖ ਸੰਪਤ ਰਾਸ ਰਾਖ ਲਹਿਓ ਰਾਖ ਲਹਿਓ ਭਾਈ ਮੇਰੇ ਕੋ ਭਾਈ ਮੇਰੇ ਕੋ ਪ੍ਰਭ ਆ ਗਏ ਅਰਦਾਸ ਪ੍ਰਭ ਆ ਗਏ ਅਰਦਾਸ ਰਾਖ ਲਹਿਓ ਰਾਖ ਲਹਿਓ ਭਾਈ ਮੇਰੇ ਕੋ ਭਾਈ ਮੇਰੇ ਕੋ ਪ੍ਰਭ ਆ ਗਏ ਅਰਦਾਸ ਪ੍ਰਭ ਆ ਗਏ ਅਰਦਾਸ ਜੋ ਮੰਗੋ ਸੋਈ ਸੋਈ ਪਾਵੋ ਸੋਈ ਸੋਈ ਪਾਵੋ ਆਪਣੇ ਖਸਮ ਭਰੋਸਾ ਆਪਣੇ ਖਸਮ ਭਰੋਸਾ ਆਪਣੇ ਖਸਮ ਭਰੋਸਾ ਆਪਣੇ ਖਸਮ ਭਰੋਸਾ ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਪੂਰਾ ਭੇਟਿਓ ਗੁਰ ਪੂਰਾ ਭੇਟਿਓ ਮਿਟਿਓ ਸਗਲ ਅੰਦੇਸਾ ਮਿਟਿਓ ਸਗਲ ਅੰਦੇਸਾ ਮਿਟਿਓ ਸਗਲ ਅੰਦੇਸਾ ਮਿਟਿਓ ਸਗਲ ਅੰਦੇਸਾ ਬਾਣੀ ਗੁਰੂ ਬਾਣੀ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਹੈ ਬਾਣੀ ਗੁਰੂ ਹੈ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਬਾਣੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਾਰੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਾਰੇ ਵਿੱਚ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਬਾਣੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਾਰੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਾਰੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕਹੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕਹੇ ਸੇਵਕ ਜਨ ਮਾਨੇ ਸੇਵਕ ਜਨ ਮਾਨੇ ਪ੍ਰਤੱਖ ਗੁਰੂ ਨਿਸਤਾਰੇ ਪ੍ਰਤੱਖ ਗੁਰੂ ਨਿਸਤਾਰੇ ਪ੍ਰਤੱਖ ਗੁਰੂ ਨਿਸਤਾਰੇ ਪ੍ਰਤੱਖ ਗੁਰੂ ਨਿਸਤਾਰੇ ਅਨੇਕ ਉਪਾਵੀ ਅਨੇਕ ਉਪਾਵੀ ਰੋਗ ਨਾ ਜਾਏ ਰੋਗ ਨਾ ਜਾਏ ਅਨਿਕ ਉਪਾਵੀ ਅਨਿਕ ਉਪਾਵੀ ਰੋਗ ਨਾ ਜਾਏ ਰੋਗ ਨਾ ਜਾਏ ਰੋਗ ਮਿਟੇ ਰੋਗ ਮਿਟੇ ਹਰ ਔਖਦ ਲਾਏ ਹਰ ਔਖਦ ਲਾਏ ਰੋਗ ਮਿਟੇ ਰੋਗ ਮਿਟੇ ਹਰ ਔਖਦ ਲਾਏ ਹਰ ਔਖਦ ਲਾਏ ਅਨਿਕ ਉਪਾਵੀ ਰੋਗ ਨਾ ਜਾ ਰੋਗ ਨਾ ਜਾਏ ਰੋਗ ਮਿਟੇ ਹਰ ਔਖਦ ਹਰ ਔਖਦ ਲਾਏ ਰੋਗ ਮਿਟੇ ਹਰ ਔਖਦ ਰਾਗ ਬਿਲਾਵਲ ਰਾਗ ਬਿਲਾਵਲ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ ਦੁਪਦੇ ਦੁਪਦੇ ਘਰ ਪੰਜਵਾਂ ਘਰ ਪੰਜਵਾਂ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਅਵਰ ਉਪਾਵ ਅਵਰ ਉਪਾਵ ਸਭ ਤਿਆਗਿਆ ਸਭ ਤਿਆਗਿਆ ਦਾਰੂ ਨਾਮ ਲਿਆ ਦਾਰੂ ਨਾਮ ਲਿਆ ਅਵਰ ਉਪਾਵ ਅਵਰ ਉਪਾਵ ਸਭ ਤਿਆਗਿਆ ਸਭ ਤਿਆਗਿਆ ਦਾਰੂ ਨਾਮ ਲਿਆ ਦਾਰੂ ਨਾਮ ਲਿਆ ਤਾਪ ਪਾਪ ਤਾਪ ਪਾਪ ਸਭ ਮਿਟੇ ਰੋਗ ਸਭ ਮਿਟੇ ਰੋਗ ਸੀਤਲ ਮਨ ਭਇਆ ਸੀਤਲ ਮਨ ਭਇਆ ਗੁਰਪੂਰਾ ਗੁਰਪੂਰਾ ਆਰਾਧਿਆ ਆਰਾਧਿਆ ਸਗਲਾ ਦੁੱਖ ਗਿਆ ਸਗਲਾ ਦੁੱਖ ਗਿਆ ਰਾਖਨ ਹਾਰੈ ਰਾਖਿਆ ਰਾਖਨ ਹਾਰੈ ਰਾਖਿਆ ਆਪਣੀ ਕਰਮਿਆ ਆਪਣੀ ਕਰਮਿਆ ਗੁਰਪੂਰਾ ਆਰਾਧਿਆ ਗੁਰਪੂਰਾ ਆਰਾਧਿਆ ਸਗਲਾ ਦੁੱਖ ਗਿਆ ਸਗਲਾ ਦੁੱਖ ਗਿਆ ਰਾਖਨ ਹਾਰੈ ਰਾਖਿਆ ਰਾਖਨ ਹਾਰੈ ਰਾਖਿਆ ਆਪਣੀ ਕਰਮਿਆ ਆਪਣੀ ਕਰਮਿਆ ਬਾਹਾਂ ਪਕੜ ਬਾਹਾਂ ਪਕੜ ਪ੍ਰਭ ਕਾਢਿਆ ਪ੍ਰਭ ਕਾਢਿਆ ਕੀਨਾ ਅਪਣਿਆ ਕੀਨਾ ਅਪਣਿਆ ਸਿਮਰ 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 ਮਨ ਤਨ ਸੁਖੀ ਮਨ ਤਨ ਸੁਖੀ ਸਿਮਰ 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 ਮਨ ਤਨ ਸੁਖੀ ਮਨ ਤਨ ਸੁਖੀ ਨਾਨਕ ਨਿਰਭਇਆ ਨਾਨਕ ਨਿਰਭਇਆ ਨਾਨਕ ਨਿਰਭਇਆ ਨਾਨਕ ਨਿਰਭਇਆ ਬਾਣੀ ਗੁਰੂ ਬਾਣੀ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਹੈ ਬਾਣੀ ਗੁਰੂ ਹੈ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਬਾਣੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਾਰੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਾਰੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕਹੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕਹੇ ਸੇਵਕ ਜਨ ਮਾਨੇ ਸੇਵਕ ਜਨ ਮਾਨੇ ਪ੍ਰਤੱਖ ਗੁਰੂ ਨਿਸਤਾਰੇ ਪ੍ਰਤੱਖ ਗੁਰੂ ਨਿਸਤਾਰੇ ਪ੍ਰਤੱਖ ਗੁਰੂ ਨਿਸਤਾਰੇ ਪ੍ਰਤੱਖ ਗੁਰੂ ਨਿਸਤਾਰੇ ਗੁਰਪੂਰੈ ਗੁਰਪੂਰੈ ਕਿਰਪਾ ਕਰੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰੀ ਕਾਟਿਆ ਦੁੱਖ ਰੋਗ ਕਾਟਿਆ ਦੁੱਖ ਰੋਗ ਗੁਰਪੂਰੈ ਗੁਰਪੂਰੈ ਕਿਰਪਾ ਕਰੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰੀ ਕਾਟਿਆ ਦੁੱਖ ਰੋਗ ਕਾਟਿਆ ਦੁੱਖ ਰੋਗ ਮਨ ਤਨ ਸੀਤਲ ਮਨ ਤਨ ਸੀਤਲ ਸੁਖੀ ਭਇਆ ਸੁਖੀ ਭਇਆ ਪ੍ਰਭ ਧਿਆਵਨ ਜੋਗ ਪ੍ਰਭ ਧਿਆਵਨ ਜੋਗ ਮਨ ਤਨ ਸੀਤਲ ਮਨ ਤਨ ਸੀਤਲ ਸੁਖੀ ਭਇਆ ਸੁਖੀ ਭਇਆ ਪ੍ਰਭ ਧਿਆਵਨ ਜੋਗ ਪ੍ਰਭ ਧਿਆਵਨ ਜੋਗ
गुरपुरे कृपा मन तन मन तन शीतल मन तन शीतल बिलावल महला पंजवा बिलावल महला पंजवा रोग मिटाया रोग मिटाया आप प्रभु आप प्रभु रोग मिटाया आप प्रभु उपजा सुख शांत उपजा सुख शांत वड प्रताप अचरज रूप हर किन्ही दात हर किन्ही दात गुरु गोविंद कृपा करी राख्या मेरा भाई राख्या मेरा भाई हम तिसकी शरणागति जो सदा सहाई हम तिसकी शरणागति जो सदा सहाई रहाओ वृथी कदे ना हो वही जन की अरदास वृथी कदे ना हो वही जन की अरदास नानक जोर गोविंद का पूरन गुणतास वाणी गुरु गुरु है वाणी विच वाणी अमृत सारे गुरबाणी कहे सेवक जन माने पर तख गुरु निस्तारे पर तख गुरु निस्तारे सोरठ महला पंजवा सिमर गुर सतगुर अपना सगला दुख मिटाया सिमर गुर सतगुर अपना सगला दुख मिटाया ताप रोग गए गुर बचनी मन इच्छे फल पाया ताप रोग गए गुर बचनी मन इच्छे फल पाया सिमर गुर सतगुर अपना सगला दुख मिटाया सगला दुख मिटाया मन इच्छे फल पाया
सोरठ महला पंजवां सोरठ महला पंजवां बख्शिया पार ब्रह्म परमेश्वर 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 सगले रोग बिदारे सगले रोग बिदारे गुरपुरे की गुरपुरे की सरणी उबरे सरणी उबरे कारज सगल सवारे कारज सगल सवारे कारज सगल सवारे कारज सगल सवारे हर जन सिमरिया हर जन सिमरिया नाम आधार नाम आधार हर जन सिमरिया हर जन सिमरिया नाम आधार नाम आधार ताप उतारिया ताप उतारिया सतगुरु पूरे सतगुरु पूरे अपनी कृपा धार अपनी कृपा धार अपनी कृपा धार अपनी कृपा धार रहाओ रहाओ सदा आनंद करे मेरे प्यारे सदा आनंद करे मेरे प्यारे हर गोविंद गुर राखिया वड़ी वड्याई वड़ी वड्याई नानक करते की वड़ी वड़ियाई वड़ी वड़ियाई नानक करते की साच शब्द सत भाख्या साच शब्द सत भाख्या साच शब्द सत भाख्या धन गुरु नानक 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 सत श्री अकाल धन गुरु नानक धन गुरु नानक दास तो हाथ जोड़कर बेनती करेगा किन शब्दों का जाप हर रोज किया करो हर रोज जब ये सीडी बन जाए तो इन शब्दों को सोते समय अपने पास लगाकर सुना करो ये एक दिन का नहीं 5 दिन का है ये महापुरुषों के वचन है 5 दिन ये कोई इस प्रकार जिस प्रकार से आज सबने मन वृत्ति एकाग्रचित करके सुना है गाया है गाविए सुनिए मन रखिए भाव इस प्रकार सुन लेंगे गुरु मेहर करेगा हम सबके तन मन और आत्मा तीनों आरोग हो जाएंगे प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक कहते हैं ना तीने ताप निवारण हारा तीन प्रकार के ताप होते हैं एक तन के रोग एक मन के रोग और एक आत्मा के रोग जो जन्म जन्मांतरों से हमारी आत्मा को लगे हुए हैं प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक ये तीनों प्रकार के रोग मिट जाएंगे गुरु नानक की अगर नजर हो गई प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक और उसकी नजर पाने का तरीका क्या है गाविए सुनिए मन रखिए पाओ दुख पर हर सुख घर ले जाए धन गुरु नानक धन गुरु नानक आइए अब दो पंक्तियां पढ़ें और समाप्त दुख पर हर सुख घर ले जाए दुख पर हर सुख घर ले जाए Oh,
कर ले